हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। तो फ्रेंड्स, बहुत दिनों से हम सोच रहे थे कि हमें वुडलैंड के शूज़ मंगाने हैं, पर जब भी हम ऑनलाइन चेक करते थे वुडलैंड की शूज़ की प्राइस हमको 2500 से 3000 तक दिखाई देती थी। लेकिन आज फाइनली हमने अमेज़ॉन पे से ये वुडलैंड के जूते ऑर्डर किया है और हम आज करेंगे उसकी अनबॉक्सिंग। आप देख सकते हो, ये जूते का मॉडल नंबर है G40777CMA। हमने कैमल कलर का शूज़ ऑर्डर किया है और इसकी साइज़ लिखा है 44, यानी इंडियन साइज़ की बात करें तो 10 नंबर की। और गाइस, ये जूते हमने डिस्काउंट में मंगाए हैं। इसकी प्राइस मुझे शो कर रही थी 1950 रुपये, पर उसमें मुझे कुछ डिस्काउंट मिला और ये जूते मुझे पड़े हैं 1800 रुपये। तो चलिए आज हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स, अभी आप देखो, हम कर रहे हैं जूते वुडलैंड की अनबॉक्सिंग और देखते हैं बॉक्स खोलने के बाद हमारे जूते कैसे लग रहे हैं। तो गाइस, ये है हमारे वुडलैंड के जूते जो हमें पड़े हैं 1800 रुपये के डिस्काउंट के साथ, और काफ़ी भारी जूते हैं और कैमल कलर के जूते हैं। बहुत बढ़िया लग रहे हैं। ये 10 नंबर की साइज़ है। गला तो गाइस, दोनों जूतों को अगर हम साथ में रखते हैं तो ये जूते ऐसे लग रहे हैं। काफ़ी ब्यूटीफुल जूते हैं, आप देख सकते हो। और इसके सोल बहुत ही बड़े हैं। ऐसे देखने जाओ तो ये सोल तकरीबन 2 से 2.5 इंच बड़े होंगे। छोटे लोगों के लिए ये जूते काफ़ी बढ़िया रहेंगे और सोल भी काफ़ी मजबूत लग रहे हैं, आप देख सकते हो। काफ़ी बढ़िया जूता है। ये है वुडलैंड के कैमल कलर के जूते।